राम राम सारे भाइयों ने। आज इस स्कॉर्पियो S10 के सिस्टम में हमने निकाली दो आईसी निकाल के कर दी इसकी शॉर्टिंग ख़त्म। फिर दो सप्लाइयाँ लगा के इस सेट को कर दिया ऑन। अब देखो इसमें आ रहा है महिंद्रा राइज लिखा हुआ और सारी चीज़ें हो गई हैं इसकी चालू। और वॉल्यूम बढ़ा के हमने कर दिया इसको प्रॉपर चेक करने के बाद हमने कस्टमर को दिया इसे वापस। कस्टमर को उसका सेट बना के देने के बाद उसके चेहरे की खुशी थी कुछ ऐसी, क्योंकि वो कस्टमर आया था हमारे पास स्पेशल इसी काम के लिए हरियाणा से। और आप इस सेट की पूरी रिपेयरिंग की वीडियो हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।